सुबहान अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। और चेक करें कितने क्रिस्पी माशाल्लाह, तो कितने अंदर से जूसी माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं हूं शेफ रियाज, आप देख रहे हैं माई विलेज फूड कुकिंग 2। तो पहले की तरह फिर एक नई रेसिपी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा बहुत ही मजेदार टेस्टी क्रिस्पी आलू अंडा ब्रेड कटलेट्स की रेसिपी। बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही मजे की बनती है। तो जल्दी से अपनी मजेदार सी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो आलू अंडा ब्रेड कटलेट्स की रेसिपी बनाने के लिए मैंने लिए आधा किलो आलू। आलू को उबाल लिया है। बिस्मिल्लाह, बाउल में शामिल कर देंगे और साथ ही हम शामिल कर देंगे 3 अदर उबले अंडे। इस तरीके आपने कट कर लेना अंडे को। और साथ ही हम शामिल कर देंगे 1 प्याली ब्रेड क्रम्स। ब्रेड क्रम्स आपको ना मिले तो आप कॉर्नफ्लोर भी शामिल कर सकते हैं। 1 अदद बारीक चॉप किया प्याज शामिल कर देंगे। सब्ज़ धनिया शामिल कर देंगे बारीक कटा हुआ। 4 से 5 अदद बारीक कटी हुई हरी मिर्च शामिल कर देंगे। तो इसी के साथ ही हम शामिल कर देंगे थोड़ा सा नमक हस्बे ज़रूरत। और साथ ही हम शामिल कर देंगे लाल मिर्च पाउडर हस्बे ज़रूरत। थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। और इसी के साथ ही हम शामिल कर देंगे 1 चम्मच सोया सॉस, चिली सॉस 1 चम्मच। तो इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे इस तरीके। वीडियो को फुल वॉच करना है और रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। इंशाल्लाह मज़ेदार आलू अंडा ब्रेड कटलेट्स बनेगा और आपको मज़ा आएगा इंशाल्लाह। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप किस इलाके से, किस शहर से, किस कंट्री से हमारी वीडियो को वॉच कर रहे हैं, ताकि मैं आपका शुक्रिया अदा कर सकूं। तो चलें जी, आलू अंडा ब्रेड का मेज़ा हमारा तैयार है। देखें जी, हाथों पर ग्रीस कर लेंगे इस तरीके। ठीक है, मैदा उठाएंगे इस तरीके। चलें जी, इस तरीके में बकाया भी बना लूँ कटल, फिर आपको दिखाता हूँ। तो चलो जी, माशाल्लाह आलू आलू अंडा ब्रेड के कटल्स बना लिए। चेक करें माशाल्लाह। और 2 अदद कच्चे अंडे लेंगे, इसको अच्छी तरह फेंट लेंगे। तो चले जी, इधर हमारा ऑयल भी गर्म है और जल्दी से कैटल्स को फ्राई करना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह। इसके कैटल्स उठाएंगे, अंडे भी डिप कर देंगे इस तरीके से। और इधर रख देंगे ब्रेड क्रम्स में, इसके ऊपर फैला देंगे ब्रेड क्रम्स। और इधर कढ़ाई में शामिल कर देंगे। जितने कढ़ाई में आ जाएंगे उतने हम शामिल कर देंगे। तो चलो जी, एक साइड से गोल्डन सा प्यारा सा कलर आ चुका है। देखिए माशाल्लाह, चेक करें जी। साइड को चेंज कर लेते हैं इस तरीके।
चले जी माशाल्लाह, दोनों साइड से गोल्डन सा प्यारा सा कलर आ चुका है। चेक करें माशाल्लाह। बाहर निकाल लेते हैं। बिस्मिल्लाह। सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी तरीके पकाया जो हमारा कैटल्स है वो भी फ्राई कर लेंगे। तो चलो जी बकाया कैटल्स मैं फ्राई कर लूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो चलो जी माशाल्लाह, आलू अंडा ब्रेड कैटल्स हमारे फ्राई हो चुके हैं माशाल्लाह। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और कैटल्स को बाहर निकाल लेंगे। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहान अल्लाह। आप भी मेरे तरीके को फॉलो करते हुए घर में आलू अंडा ब्रेड कैटल्स बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपसे ये आलू अंडा ब्रेड कैटल्स कैसा बना। आपने एक दफ़ा घर में बना लिया तो इंशाल्लाह बार बार बनाएंगे बड़े शौक से। चेक करें माशाल्लाह कितने मज़ेदार और क्रिस्पी बने। चेक करें जी, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। और चेक करें कितने क्रिस्पी माशाल्लाह, और कितने अंदर से जूसी माशाल्लाह। एक दफ़ा आप ज़रूर मेरे तरीके को फॉलो करते हुए घर में बनाइएगा, इंशाल्लाह मज़ेदार बनेंगे। और मुझे उम्मीद है कि हमारी आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, और जो दोस्त चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दें ताकि हर नई वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक बार वक्त पहुँच सके। अपना ख्याल रखिएगा, अपने बच्चों का ख्याल रखिएगा, अपने बुजुर्गों का ख्याल रखिएगा, अपने हमसाय का ख्याल रखिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए रह इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।